जानी बस बस नो नो। हाय फ्रेंड्स, आज का जो टॉपिक है कि डॉग को कैसे आप बार बार क्यों नहीं नो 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 बस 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 स्टॉप स्टॉप ओके। हाँ जेनी इधर इधर जेनी इधर जेनी जेनी बस बस बस। लेकिन हाँ, ये मेरे घर में जेलसी बहुत करती है। हाँ, उसको प्यार करने दो। तो इसका अभी आपको दिखा, यानी देखो, हाँ अब ये देखिए, ये देखिए, ये गर्रा रही गर्र कर रही है, तो अभी कह रही है इसको नीचे उतार दो। हो चली गई। हाँ लो लो लो। ये इसको जेलसी ये है कि हाँ यानी कुछ नहीं है भाई, मैं फिर से इधर ये देखिए। यानी क्यों इतना जेलस कर रहे हो यार आप? तो एक और छोटा सा डेमो अभी वो एली का तो अभी ये स्टार्ट हो गया उससे। ये ऐसा करती है, ये बहुत शैतान है। ओह आई लव यू लव यू लव यू लव यू। ओके ये सबको भगा रही है कि सभी चले जाओ। आप ही को और वीडियो में आना है, आप ही को और वीडियो में आना यानी चलो करो मस्ती। गुस्सा गुस्सा ये होती है जेलसी। अभी जेलसी की नो उसको छोड़ दिया यानी यानी कम यार आ जाओ, गुस्सा मत करो, आ जाओ। आई लव यू आई लव यू आई लव बस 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 इतना ही प्यार। ओके इनफ इनफ बाकी थोड़ा एलईडी बारी जेनी इसको भी तो प्यार करना है ना, इसको भी नहीं करने देगा। चलो ठीक नहीं कर, इसको कर लो। टफी को टफी कम है, टफी इसको कर सकते हैं, इसको कर नहीं क्यों नहीं क्यों नहीं क्यों नहीं इसको भी नहीं करना। चलो ठीक है, इसको कर लो। नहीं इसको भी नहीं करने देगा। ये जेलस प्लस ओके इनफ इनफ हो गया। अब इनफ चलो बाय। फ्रेंड्स, आप बार बार रिक्वेस्ट कर रहे थे कि आपको फ्री डॉग चाहिए, तो हमने एक छोटा सा कॉन्टेस्ट स्टार्ट किया है कि कैसे आप एक फ्री डॉग ले सकते हो इन दो ब्रीडों में से एक, जर्मन शेफर्ड या पग। क्या आपको लेना है ये आप पर डिपेंड है, कैसा आपका घर है, क्या कितना समय है आपके पास, आपको वॉच डॉग चाहिए, गार्ड डॉग चाहिए, या एक पग की तरह अच्छा फैमिली डॉग चाहिए। भोला शोला चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले देखने के लिए। अपने फेवरेट सोशल मीडिया नेटवर्क साइट्स पर भोला शोला चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और फॉलो करें। अपने दोस्तों, पड़ोसियों, पेट लवर्स के साथ हमारे वीडियोस
और चैनल संबंधित जानकारी को साझा करें।